दोस्तों सबसे पहले आप ये वाला साउंड इफेक्ट सुनो। अब ये वाला सुनो। बहुत लोगों की वीडियो पर आपने इस तरह के साउंड इफेक्ट सुने होंगे। जो लोग फनी वीडियो, कॉमेडी वीडियो या फिर व्लॉग बनाते हैं, वो लोग इस तरह के साउंड इफेक्ट को कहां से लें, वो भी कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट, ताकि आपको बाद में मोनेटाइज के समय कोई दिक्कत ना हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट कहां से लें और एडिटिंग के समय उसे कैसे यूज करें। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अब आपको सबसे पहले किसी भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं क्रोम ब्राउजर ओपन करता हूँ और यहाँ पे आपको सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे सर्च करना है माई स्टंट, MYINSTANTS, माई स्टंट को सर्च कर लेना है। जो भी आपके सामने फर्स्ट वेबसाइट आएगी, सिंपली आपको फर्स्ट वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है और आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे जो फनी वीडियो में या कॉमेडी वीडियो में या ब्लॉग वगैरह में यूज होते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि रेड कलर में एक बटन है, ब्लैक कलर में एक बटन है और ब्राउन कलर में भी एक बटन है, पिंक कलर में भी है, येलो कलर में भी है, ब्लू कलर में भी है। यानी कि ये सब जो है आपके साउंड इफेक्ट हैं। यहाँ पे बहुत सारे आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे, फनी साउंड इफेक्ट। तो दो तीन साउंड इफेक्ट मैं आपको सुना के दिखा देता हूँ जो आपके व्लॉग वगैरह में यूज होते हैं। जैसे कि ये मेरा फर्स्ट साउंड इफेक्ट है, मैं आपको एक बार सुना के दिखा देता हूँ इस तरीके से। एक आपका ये भी यूज होता होगा, एक आपका इस तरीके से यूज होता होगा और एक और आपको मैं सुना के दिखा देता हूँ इस तरीके से। यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। इस तरीके से आप क्लिक करोगे आपको साउंड इफेक्ट सुनने को मिल जाएंगे। यहाँ से आप एक एक साउंड इफेक्ट को सुन के जो भी आपको साउंड इफेक्ट अच्छा लगे उसको डाउनलोड कर लेंगे। तो आप डाउनलोड कैसे करोगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपको फर्स्ट वाला साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है तो आपको क्या करना है, बटन के नीचे लिखा होगा फा, सिंपली उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, बट यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड MP3। तो सिंपली आपको डाउनलोड MP3 वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और इसको डाउनलोड अगेन कर देंगे, क्योंकि मैंने ये वाला साउंड इफेक्ट पहले भी डाउनलोड कर रखा है तो मैं इसको अगेन डाउनलोड कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जो साउंड इफेक्ट है ये डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पे आप देख भी सकते हो फाइल डाउनलोडेड। और अगर मुझे किसी दूसरे साउंड इफेक्ट को भी डाउनलोड करना है तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से बैक जाता हूँ और जो भी आपको साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है उसके नीचे उसका नाम लिखा होगा, सिंपली उस नाम के ऊपर क्लिक कर देंगे। अगर आपको सुनना है तो उस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, डाउनलोड करना है तो बटन के नीचे जो भी उसका नाम होगा उसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे कि इस तरीके से उसके नाम के ऊपर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डाउनलोड MP3, सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे और वो वाला जो साउंड इफेक्ट है वो डाउनलोड हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि फाइल डाउनलोडेड, यानी कि जो हमारा साउंड इफेक्ट है वो डाउनलोड हो चुका है। अब इसको एडिटिंग के समय कैसे यूज करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अब आपको किसी भी एक एडिटिंग ऐप को ओपन कर लेना है जो आप यूज करते हो। तो मैं VN एप्लीकेशन का यूज करता हूँ, तो मैं क्या करता हूँ VN एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ और यहाँ पे आपको प्लस वाला आइकन देखने को मिलेगा, सिंपली प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपली आपको न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे कि मुझे इस वाली वीडियो पे साउंड इफेक्ट लगाना है तो मैं क्या करता हूँ, इस वीडियो को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर आपको यहाँ पे नीचे नेक्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपली आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जो वीडियो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है और जहाँ भी आपको साउंड इफेक्ट लगाना है उसको यहाँ से पॉज कर देना है। पॉज करने के बाद आपको ऊपर म्यूजिक वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपली आपको म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप या तो इफेक्ट या म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। तो मैं क्या करता हूँ, इफेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपको माई साउंड, जो भी आपका साउंड होगा यानी कि जो भी आपका इफेक्ट होगा वो आपको यहाँ पे माई साउंड में देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको माई साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे फाइल ऐप वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से इसको ओके कर देना है और जो आपका साउंड इफेक्ट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। नहीं तो आपको थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो भी आपने डाउनलोड किया था वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे स्क्रॉल करके जो आपका साउंड इफेक्ट है वो आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, उस साउंड इफेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये आपका ऐड आएगा, आपको क्या करना है, इस ऐड को कट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको माई साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और वो जो आपका साउंड इफेक्ट था वो माई साउंड में ऐड हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, माई साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो भी आपका साउंड इफेक्ट आपने डाउनलोड किया था वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो आपने एक्सट्रैक्ट कर लिया है। आपको क्या करना है, यूज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और वो साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब आप देख सकते हो कि मैं आपको एक बार सुना देता हूँ। अब ये वाला वीडियो पर जाएगा और इस तरीके से आप दूसरा साउंड इफेक्ट भी ऐड कर सकते हो, तीसरा भी। जितने भी आप साउंड इफेक्ट को ऐड करना चाहते हो उतने साउंड इफेक्ट आप ऐड कर सकते हो। तो आशा करता हूं आपको साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना आ गया होगा और साउंड इफेक्ट को कैसे यूज करते हैं एडिटिंग के समय वो भी आप सीख गए होंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें ज्ञानी विकास को।